एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष एक बड़ खबर सामना को आसी बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 3 घंटा पर्यंत राज्य में 17टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर सतर्क रहा परामर्श देती आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। आगामी 3 घंटा मध्य यह जिले में वर्षा और घड़घड़ी सहित झड़ पवन होवार पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेज केउं जिला को केते मात्रा विपद रही संपूर्ण अपडेट जाना किंतु ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ सांग सहित वीडियो बहु मात्रा शेयर करूँ। आपण मैंने जब आम चैनल पर नुआ प्रथम थर पर वीडियो को देखुए ताहले आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखिए जहाँद्वारा जब भी जेकोसी न्यूज रिलेटेड लाटेस्ट पाणीपाग सठिक सूचना आपण चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। तेज चलतु और लेट नक बर्तमान खबर उपर नजर पकेबा। बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 3 घंटा पर्यंत राज्य में 17टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर सतर्क रहा परामर्श देती आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। आगामी 3 घंटा मध्य यह 17टी जिले में वर्षा और घड़घड़ी सहित झड़ पवन होवार संभावना रही। तेज आज मयूरभंज सुंदरगढ़ खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति बालेश्वर देवगढ़ पुरी यह जिले में गोटे कि 2टी स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही। सेपरि आसंता किसी जिला को येलो वार्निंग जारी कर सतर्क रहा परामर्श देती आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। यह जिला गुड़िक हूँ बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज केन्दुझर और अनुगुल जिला। यह जिले में गोटे कि 2टी स्थान में आगामी 24 घंटा मध्य बिजुली और घड़घड़ी सहित घंटा प्रति झटका पवन 30-40 किलोमीटर वेगर बहिबार संभावना रही। बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 3 घंटा पर्यंत राज्य में 17टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर सतर्क रहा परामर्श देती आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। आगामी 3 घंटा मध्य यह 17टी जिले में वर्षा और घड़घड़ी सहित झड़ पवन होवार संभावना रही। तेज आज मयूरभंज सुंदरगढ़ खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति बालेश्वर देवगढ़ पुरी यह जिले में गोटे कि 2टी स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही। सेपरि आसंता किसी जिला को येलो वार्निंग जारी कर सतर्क रहा परामर्श देती आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। यह जिला गुड़िक हूँ बालेश्वर